हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं आप लोगों का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल रूबीस यूएसए लाइफस्टाइल में। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब लोग अच्छे से होंगे। तो आज के मेरे ब्लॉग में मैंने प्लान किया है कि आप लोगों के साथ मैं अपना कुछ प्रीवियस मेमोरीज शेयर करूँ, कुछ ट्रैवल मेमोरीज। तो लास्ट ईयर मार्च में हम लोगों ने लास वेगस ट्रैवल किया था, तो सोचा कि उसका कुछ वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करूं। हम लोगों का प्लान था कि इस बार भी अप्रैल में हम लोग लास वेगस जाएंगे, बट फरवरी में ही कोरोना आ गया तो सब कुछ बंद हो गया। तो इस साल तो वैसे कुछ दिख नहीं रहा कि जा सकते हैं, ऐसा कुछ इस बार तो कोई भी ट्रैवल पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ अपना प्रीवियस मेमोरी शेयर करूँ। तो आप लोग देखिए और मुझे बताइए कैसा लगा।